तो जय श्री सीताराम भक्तों, जय श्री भैरवनाथ जी। अभी मैं हूँ प्राचीन श्री बटुक भैरव मंदिर में। यह मंदिर जनपथ लेन नई दिल्ली में स्थित है। चलिए मंदिर की लोकेशन की अच्छे से बात करते हैं। आपको मंदिर की लोकेशन बताते हैं। यह मंदिर जनपथ लेन कनॉट प्लेस नई दिल्ली में स्थित है। मंदिर के लेफ़्ट साइड में थोड़ा ही पास में यहाँ जंतर मंतर पड़ता है और मंदिर के राइट में थोड़ा सा आगे जनपथ का ही मेट्रो स्टेशन पड़ता है। जी हाँ, इस मंदिर के सबसे नज़दीक जनपथ का मेट्रो स्टेशन पड़ता है, जो कि केवल 250 मीटर है। आप मेट्रो स्टेशन से आसानी से यहाँ पहुँच सकते हैं। इस समय मैं मंदिर के अंदर हूँ और आप मंदिर के अंदर से यह मुख्य द्वार देख सकते हैं। यहाँ लिखा है, भैरव बाबा आपकी मनोकामना को पूर्ण करें। जो भक्त यहाँ सच्चे मन से आते हैं वे अपनी मनोकामना को पूरा करते हैं। यह मंदिर का कुछ एरिया आप देख सकते हैं। यहाँ काफ़ी मैदान खाली है। यहाँ आप विश्राम कर सकते हैं और जो चिड़ियाओं की या पक्षियों की चहचहाहट आप सुन सकते हैं, वह तो बेहद ही सुकूनमय है। और मंदिर की दीवारों पर यहाँ देवी स्तुति, जैसे आपने देखा, इसी प्रकार से हर तरफ मंत्र के जो छोटे-छोटे बोर्ड लगाए हुए हैं। आपने मंदिर की पूरी फुटेज देखी। यह मंदिर बेहद सुंदर है और मंदिर के बिल्कुल नज़दीक ही यहाँ श्री शनिदेव जी भी विराजमान हैं। जब आप बटुक भैरव जी के दर्शन करने आएँ तो यहाँ शनिदेव जी के भी दर्शन ज़रूर कीजिएगा भक्तों। मंदिर के द्वार खुलने का समय है सुबह 6 से 11, शाम 4 से 8। जैसा कि मैंने आपको बताया, मंदिर के द्वार खुलने का समय है सुबह 6 से 11, शाम 4 से 8 बजे तक। मैं यहाँ 6 बजे ही पहुँच चुका हूँ, लेकिन फ़िलहाल मंदिर नहीं खुला है। थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद यह मंदिर खुल जाएगा। मैं इंतज़ार करता हूँ और आप मंदिर की एक और फुटेज देखिए। जय श्री सीताराम। मंदिर खुलने का समय बस हो ही गया है। यहाँ सफाई का कार्यक्रम चालू है। मैं जल्दी से बटुक भैरव जी के दर्शन करता हूँ। आप प्राचीन श्री काल भैरव मंदिर झंडेवालान एक्सटेंशन की वीडियो भी हमारे चैनल पर ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री सीताराम, जय श्री भैरवनाथ जी।